हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना ही चैनल अभिषेक सिंह पोल्ट्री, जहां पे मिल जाती है आपको ब्रीडिंग से लेकर के सेलिंग, मार्केटिंग, वैक्सीनेशन तक की तमाम जानकारियां। आज मैं आपके लिए लाया हूं कंस्ट्रक्शन से जुड़ी हुई, चूंकि काफी ज्यादा कमेंट्स आ रहे हैं और जो नए पोल्ट्री फार्मर जो कि पोल्ट्री फार्म करना सोच रहे हैं उनके लिए वीडियो काफी खासा हो जाता है और साथ ही साथ उनके लिए भी ये वीडियो महत्वपूर्ण है जो कि नए नए पोल्ट्री फार्मिंग में आए हैं। तो ये वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना है। बहुत सारे सवाल मुझसे पूछे जा रहे हैं कि पोल्ट्री फार्म बनाने में कितना खर्च लगता है। ठीक है, जो काफी वाजिब सवाल है, मैं इसको मानता भी हूँ। ठीक है, तो मैं आपको बताना चाहूंगा, जो ये मेरे फार्म देख पा रहे होंगे, ठीक है, मैं बिल्कुल आपको दिखाना चाहूंगा। ये जो आप मेरे फार्म देख पा रहे होंगे, ये जब बना था, ठीक है, तो इसको बनाने में लगा था 1 लाख रुपया। ठीक है, ये लाख रुपया में बिल्कुल बन करके तैयार हो गया। ऊपर में एस्बेस्टर है, ठीक है, और ये पाइप वगैरह दिया हुआ है सपोर्ट के लिए। मैं आपको बता देने वाला हूँ कि आज के डेट में अगर ये बनाना जाए, यही फार्म को अगर बनाया जाए, ठीक है, तो कम से कम 1,40,000 से लेकर के 1.5 लाख रुपए तक लग जाएगा। इसमें कोई भी दो मत नहीं है, कोई भी मुझे कंफ्यूजन नहीं है, बिल्कुल इतना लग ही जाएगा। ठीक है, ये काफी सिंपल है। इसमें मैं कोई भी ऑटोमेटिक फीडर या फिर ड्रिंकर नहीं लगाया हूँ, क्योंकि उसकी मुझे जरूरत भी नहीं है। मैं आपको दूसरी बात बता देना चाहता हूँ कि आप ऐसा 1-1.5 लाख खर्चा करके बनाए पोल्ट्री फार्मिंग, यही भी जरूरी नहीं है। ठीक है, बहुत तरह के फार्म होते हैं। कुछ में देखते हैं कि नीचे से सिर्फ हम लोग बेस दे देते हैं और उसके बाद जाली दे देते हैं 2-3 फीट तक। हमारे जितना दूर देखें कि चूना किया हुआ है, ठीक है, पूरा चूना करने की जरूरत नहीं है। मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, आपके लिए बताऊंगा क्या कुछ करना रहता है। तो नीचे में जितना दूर चूना किया हुआ सफेद देख रहे हैं, उतना ही दूर करते हैं। उसके बाद आप सिर्फ जाली भी दे सकते हैं, तो उसमें भी लागत थोड़ी सी कम आती है। और एक उपाय मैं आपको बता देता हूँ, जो कि नए पोल्ट्री फार्मर है, बिल्कुल उसको अपना करके अपना पोल्ट्री फार्म बिल्कुल कम लागत में, ठीक है, मैं तो चाहता हूँ कि इतना कम लागत में किया जाए, इतना कम लागत में किया जाए कि अगर कोई पोल्ट्री फार्मर अनसक्सेस भी रहता है तो उसको कोई भी मलाल ना रहे कि मैंने इसको किया, इतना इन्वेस्टमेंट कर दिया। ये चीज नहीं होनी चाहिए, क्योंकि पैसा बहुत मुश्किल से आता है। ठीक है, और आप एक नए बिजनेस में, चाहे कोई भी बिजनेस हो, ठीक है, थोड़ा सा तो आपको रिस्क रहता ही है, वो उसको तो लेना ही पड़ता है। ठीक है, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि ऐसा प्रोफेशनल फार्म ना बना करके, जो आपके घर में थोड़ा सा जगह, सबके घर में रहता है जहाँ पे हम लोग मवेशी वगैरह को बांधते हैं, तो अगर साफ सफाई करके उसका फर्श को अच्छा से कर दिया जाए, ठीक है, और उसमें खिड़की वगैरह का प्रबंध कर दिया जाए, तो उसको भी पोल्ट्री फार्म में तब्दील करना मुश्किल नहीं है। ठीक है, उसको भी तब्दील किया जा सकता है। मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ये बात, क्योंकि मेरा जो पहला फार्म है, मैं बचपन में छोटा था, मेरे बाबूजी स्टार्ट किए थे, तो मेरे पापा के पास उतना मतलब कि पूंजी नहीं था कि वो एकदम फार्म बना सके और स्टार्ट कर पाए, तो वो उसी में स्टार्ट किए थे। ठीक है, मुझे आज भी याद है, उसमें जो खिड़की था, खिड़की को तोड़ा गया था और उसी में जाली वगैरह लगाया गया था। क्योंकि मवेशी को उतना ज्यादा वेंटिलेशन की जरूरत नहीं रहती, एक आध को गेट रहता है, एक आध छोटा बहुत खिड़की रहता है, तो काम चल जाता है। लेकिन पोल्ट्री में ऐसा नहीं है, पोल्ट्री में तो वेंटिलेशन का काफी महत्व है, इसलिए आप उसमें भी ज्यादातर खिड़की जोड़ करके उसमें पोल्ट्री फार्म में स्टार्ट कर सकते हैं, वहां से स्टार्ट कर सकते हैं, और वहां से जो आप तरक्की करेंगे दोस्त, ठीक है, तो आप एकदम फ्री रहेंगे। ठीक है, उसमें पहली बात तो आपका इन्वेस्टमेंट काफी कम रहेगा, तो आपको रिस्क बहुत कम रहेगा, और साथ ही साथ आपको पोल्ट्री फार्म करने में काफी मजा आएगा। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड, जो मैं बताना चाहता हूँ वो आप तक पहुंच गया होगा। तो ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास शेयर कीजिए, ताकि उनको भी पता चले कि कैसे पोल्ट्री फार्म कम इन्वेस्टमेंट में किया जाता है। तो फिर मिलते हैं, और कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।